बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरी बहुत ही प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, बात रखे, हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। इस प्यारी सी दुआ के साथ करते हैं रेसिपी का आगाज। जैसे कि सर्दियों का मौसम आ गया, ठंड काफी ज्यादा बढ़ चुकी है, तो अक्सर घरों में बच्चों को, बड़ों को चेस्ट इन्फेक्शन की शिकायत होती है। तो वो इस यखनी का इस्तेमाल करें, हर किस्म के चेस्ट इन्फेक्शन से निजात पाएंगे। किस तरह से बनाई गई, क्या टिप्स एंड ट्रिक्स इसमें शामिल है, चले किचन क्लोजर में। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मौसम सरमा का मौसम आते ही अक्सर घरों में गला खराब, रेशा, ये सब मसले मसाइल शुरू हो जाते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मजेदार सी और फायदेमंद सी यखनी बनाई जाए। सबसे पहले 2 ग्लास हम पानी डाल देंगे एक पॉट में। 2 ग्लास पानी डाल देने के बाद चिकन की पीस लिए थे मैंने, 2 अदद बोटियां ली हैं, इस तरह करके देखें कोई होंगी ये 175 ग्राम, वो इसके अंदर डाल दें। चिकन डाल देने के बाद इसके अंदर जो डालेंगे, हम डालेंगे हल्दी। हल्दी अंदर से आपके जो चेस्ट पे इन्फेक्शन और रेशा होगा उसको अच्छे से पिघलाने में मदद करेगी। 1/2 टीस्पून डाल देंगे। ये देखें 1 पीस इसके अंदर हम डाल देंगे सिनेमन स्टिक्स का, और इसके साथ साथ इसमें जो डलेगा वो है नमक, आपके टेस्ट के मुताबिक जितना भी आप खाना पसंद करते हैं। से 6 अदद साबुत काली मिर्चें डाल देंगे, और ये मैंने कोई पीस लिया था 5 इंचेस का अदरक का, ये भी इसके अंदर डाल देंगे। अब इसको हमने पकने के लिए छोड़ देना है 10 मिनट के लिए। 10 मिनट पूरे हो चुके हैं, जबरदस्त सी हमारी यखनी तैयार हो गई। चिकन भी गल चुकी है, देखें जबरदस्त सी, और क्या इसका कलर और इसका टेक्सचर आया, खुशबू जबरदस्त आ रही है। अब हमने चूल्हे को बंद कर देना है और इसको जल्दी से सर्व कर देना है। मैंने 1 अदद उबला हुआ अंडा भी रख लिया था ताकि और हेल्दी हो जाए। पिसी हुई काली मिर्च ऊपर से छिड़क देंगे। ये देखिए जबरदस्त सी, शानदार सी हमारी यखनी तैयार हो चुकी है। आप इसको दिन में 2 दफा इस्तेमाल करें, आपके हर किस्म के चेस्ट इन्फेक्शन से निजात पाएंगे। वीडियो रेसिपी पसंद आए तो आपने लाइक करने, शेयर करने, सब्सक्राइब करने, बेल आइकन को प्रेस करें। फ्री में एंजॉय करने के लिए इजाजत चाहूंगी। ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।